हेलो एवरीवन, आज का वीडियो है अनबॉक्सिंग को लेके। मैंने फ्लिपकार्ट से एक पार्सल मंगाया हुआ था और पार्सल में क्या है वो आपको आगे बहुत ही जल्दी दिख जाएगा। सभी शॉपिंग एप्स पे दिवाली की सेल चल रही है, तो आप लोग भी जाके जल्दी जल्दी से शॉपिंग कीजिए, क्योंकि अभी जो प्रोडक्ट मिल रहे हैं वो काफी ज्यादा लो प्राइस पे हैं। मैंने डबल बेड की बेडशीट ऑर्डर की हुई थी और जो मैंने बेडशीट ऑर्डर की थी उसका कलर था डार्क रेड। यहाँ पे मुझे लाइट कलर रिसीव हुआ है, साथ ही साथ मुझे पिलो कवर रिसीव नहीं हुई है। मिसिंग प्रोडक्ट की वजह से मुझे बेडशीट फ्री में मिल गया और रिफंड भी आ गया। सी यू इन नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।